महिंद्रा ट्रैक्टर्स पेश करते हैं एडवांस्ड टेक्नोलॉजी से सजी देश की नंबर 1 ट्रैक्टर सीरीज लेटेस्ट फीचर्स के साथ। ये है टेक्नोलॉजी में नंबर 1। इसमें है 4 सिलेंडर वाला एडवांस्ड ELS इंजन, यानी पावर और माइलेज में नंबर 1। 12 फॉरवर्ड प्लस 3 रिवर्स गियर्स के साथ जेन्युइन साइड शिफ्ट, यानी कंफर्ट और ट्रांसमिशन में नंबर 1। और सटीक हाइड्रोलिक्स के साथ इसमें है 1700 किलोग्राम की शानदार लिफ्ट क्षमता, यानी हाई प्रिसीजन हाइड्रोलिक्स में भी नंबर 1। इसमें टेक्नोलॉजी से जुड़े कई बेहतरीन फीचर्स और भी हैं। CRPTO एंड RCRPTO के साथ ड्यूअल क्लच का ऑप्शन, स्लिप टो, 4 व्हील ड्राइव, 2 स्पीड PTO और ऑक्सिलरी वाल्व का ऑप्शन। साथ ही हर ट्रैक्टर में है अधिक इंजन टॉर्क, सर्वाधिक बैकअप टॉर्क, जानदार PTO पावर और ड्यूअल एक्टिंग आरामदायक पावर स्टीयरिंग। टेक्नोलॉजी जो उत्पादन बढ़ाए, टेक्नोलॉजी जो समय बचाए, टेक्नोलॉजी जो बचत कराए, 6 साल की वारंटी के साथ। पेश है नया महिंद्रा यूवो टेक प्लस, टेक्नोलॉजी में नंबर 1, हर टफ काम में नंबर 1।